और अगली खबर रायपुर से है। बिल्डिंग से गिरने से हवलदार की मौत हो गई। पुलिस लाइन की बैरक के दूसरे माले से गिरा हवलदार। बताया जा रहा है कि दूसरी बटालियन सीएएफ का था रहने वाला विजय खलखो और इसी कंपनी में वो काम करता था। मामले की जांच में जुटे हुए हैं अधिकारी। कोतवाली इलाके की एक घटना, तो एक दुखद खबर, संदिग्ध हालातों में हवलदार की मौत हुई है। बिल्डिंग से गिरने से इनकी मौत हो गई। बताया जा रहा है कि पुलिस लाइन की बैरक के दूसरे माले से हवलदार गिर गए। तहसीन इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। तहसीन, हादसे की वजह समझ में आई, चूंकि हवलदार की तो जान चली गई। राहुल जी, देखिए जिस तरीके से ये दर्दनाक ये हादसा ये जो आया है, उस तरीके से ये हादसा ये सामने आया है। कल देर रात की घटना बताई जा रही है। करीब 10:30 से 11 बजे के आसपास की घटना बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि ये जो एमटी लाइन में जो एक बैरक है, वहां पे जो सेकंड बटालियन सीएफ की जो कंपनी है, ए कंपनी जो है वहां पे है, जो बिलासपुर सक्री में स्थित है। जो कंपनी है यहाँ पे ड्यूटी में तैनात है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि कल विजय खलको नामक जो एक हवलदार है, वो सेकंड बटालियन में सेकंड बटालियन की कंपनी में वहां से जो दूसरे माले पे गए थे। और तहसीन, चूंकि आप हमारे तेज तर्रार क्राइम रिपोर्टर हैं, तो मुझे ये बताइए कि इसे हम लोग बहुत जिम्मेदारी से हादसा कह सकते हैं या कोई एविडेंस है, संदिग्ध चीजें नजर आई है वहां पे आपको? नहीं, देखिए जिस तरीके से वहां पे जो अगर इसको बोल सकते हैं कि अभी पूरी तरह से संदिग्ध पूरा मामला है, क्योंकि सेकंड फ्लोर से गिरना और वहां पे काफी ऊंचाई है और काफी कह सकते हैं कि सुरक्षित गैलरी भी है वहां पे, तो वहां से गिरना एक संदिग्ध मामला है, क्योंकि पूरा संदेह देता है। क्योंकि आकांक्षा, सेकंड लाइन में तहसीन कह रहे हैं कि संदिग्ध मामला है। जी, तो अभी फिलहाल वहां पे जो है वो जैसे ही वहां गिरे हैं, सर के बल वो गिरे हैं और गिरने के बाद उनकी वहीं मौके पे मौत हो गई, क्योंकि जब उनको अस्पताल ले जाया गया उनके वहां पे साथी जो लोग थे। हालांकि बताया जा रहा है अभी तक की जो अंदर की जो बात सामने आई है, उसमें ये बात सामने आई कि काफी दिनों से वो बीमार थे और काफी उलझी हरकतें कर रहे थे। आज उनकी जो यहाँ पे रायपुर में उनकी बेटी जो है वो जो पढ़ती है, वो यहाँ पे आज दिन में आई थी। और वहाँ पे जो अधिकारी हैं, जो कंपनी कमांडर स्तर के जो अधिकारी, उन्होंने उनसे कहा था कि तबीयत ठीक नहीं, इनको बेटा यहाँ से ले जाओ, छुट्टी दे देते हैं। इसी बात ये भी बात हुई थी। लेकिन उसके बाद ये शाम को वहाँ सेकंड फ्लोर पे गए हैं। जो बताया जा रहा है अभी तक उसमें कि ये पानी ढूंढ रहे थे या किसी को ढूंढ रहे थे और ये अचानक वहां से गिरे हैं संदिग्ध परिस्थितियों में, जिससे कि उनकी मौत हो गई। फिलहाल अभी वहां पे कोतवाली पुलिस ने वो इलाका जो है पूरी तरह से सील कर दिया है और आज सुबह जो है जाके उनसे नई सिरे से उसमें जांच शुरू करेगी। लेकिन बिल्कुल तहसीन, देखते हैं जांच में क्या कुछ सामने आता है। आप भी नजर बना के रखिएगा। शुक्रिया आपकी जानकारी के लिए तहसीन। ये मेरा एक बड़े खबर, जहां बिल्डिंग ले गिरे ले हवलदार की मौत होगी से पुलिस लाइन के बैरक ले के दूसरा माला ले हवलदार गिर गिरी। इस विजय खलखो सीएफ के दूसरा बटालियन के कंपनी में पदस्थ रही और मामला की जांच में अधिकारी मन जुटे है। कोतवाली थाना इलाका की घटना है। तो आप मतलब बता दें कि हवलदार के संदिग्ध मौत पर जांच शुरू हो चुके हैं। रायपुर ले बड़े खबर, जी हाँ, बिल्डिंग रे गिरे ले हवलदार की मौत हुई है और हो गए सुखर बाद अधिकारी मन जांच में जुटे। कोतवाली थाना इलाका के मामला है।